हेलो गाइस, गुड इवनिंग। ये मैं अब टेस्ट कर रहा हूँ कि क्लिक साउंड आ रहा था एंटॉक में, वो सॉल्व हो गया है। एक्चुअली मेरा हो गया 15 दिन हो गया गाड़ी लेके, और मेरा फर्स्ट सर्विस हो गया। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मेरी गाड़ी है एंटॉक, और वो मेरे फ्रेंड की गाड़ी पीछे। हाँ, तो ये है मेरा एंटॉक। एक मिनट आप देखिए। आ गया हूँ यहाँ पे, घर के आगे आ गया हूँ, तो थोड़ा हीट हो गया गाड़ी। तो आप देख रहे हो एक आ गया है, थोड़ा सा हीट हो गया है। तो एक्चुअली सीन ऐसा है कि वो क्लिक साउंड ऑटो चोक का आता है, वो मैं आपको दिखा सकता हूँ। ये देखिए, अभी गाड़ी स्टार्ट किया हूँ मैं, तो आप देख सकते हो कुछ साउंड भी कुछ नहीं आता है। मैं एक्सीलेटर देता हूँ, आप सुनिए। कुछ नहीं आ रहा है। हेल्प कर रहा है थोड़ा वीडियो, मतलब खोलने के लिए गाड़ी। आप देख सकते हो, सिर्फ ये एक नट खोलना है। और आपको एक चीज़ बताना है, इसमें ऑटो चोक का फंक्शन है। इसको ऑटो चोक दिया हुआ है, मैनुअल चोक नहीं दिया हुआ है। वो चोक की वजह से वो आवाज़ आता है। ये आप देख सकते हैं, ये ऑटो चोक है। ये जब गाड़ी ठंडी रहती है ना, तभी CDI फंक्शन देता है। एक सेंसर है CDI में कि गाड़ी बता देती है कि गाड़ी बहुत ठंडी हो गई, तो उसकी वजह से ये ऑटो चोक चालू हो जाता है। ये ऑटो चोक फिर थोड़ा एक्स्ट्रा पेट्रोल देता है इंजन के लिए, तो इंजन हीट हो जाता है, तभी वो साउंड आता है। जब भी वो अपन एक्सीलेटर देते हैं हल्का, तभी वो साउंड आता है। बाद में वो फर्स्ट सर्विस के बाद मेरा तो आवाज़ चला गया, वो अभी तक आया नहीं है। आप देखिए, अभी मैं एक्सीलेटर दूंगा तो आवाज़ नहीं आएगा। बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा है। तो आप देख सकते गए होंगे कि ये प्रॉब्लम एक्चुअली प्रॉब्लम नहीं है, ये कंपनी का ही रहता है। पर सब लोग बोलते हैं कि वो क्लिक बीट साउंड आता है, वो क्लिक साउंड आता है, वो उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। वो सब इंजन में जब जो रहता है वो ही है, वो ऑटो चोक की वजह से ही आ रहा है। वो ऑटो चोक फंक्शन दिया हुआ है गाड़ी का, और कुछ नहीं है, बस इतना ही। और गाड़ी तो मस्त चलता है। मेरा बहुत हो गया, तो भी मेरा 800 किलोमीटर्स हो गया। मैं एक शॉर्ट ट्रिप मार के आया हूँ। कुछ नहीं, बहुत अच्छा परफॉर्म करती है गाड़ी वो, और आप देख सकते हो। बाकी तो आपको पता ही है, और कुछ रहेगा तो मैं बता दूंगा आपको। और बाकी तो मस्त है गाड़ी। और ये सब मेरे मौसी के लड़के ने करके दिया है। नंबर प्लेट आप देख सकते हो, नंबर प्लेट। हाँ, मेरा एक दूसरा भी चैनल है, SPP फोटोग्राफी। ओके, दैट्स इट। मैं आपको मिलूँगा फिर अगली वीडियो में, और कुछ नया लाऊंगा। और शायद से मैं मोस्टली व्लॉगिंग चालू करूँगा। मोटो व्लॉग्स भी, सब व्लॉग्स और फूड व्लॉग्स भी। जो कुछ भी मिलेगा वो सब एक्सप्लोर करूँगा। एक्सप्लोर करना है बस, बाकी कुछ नहीं। मोटो व्लॉगिंग ही मूवमेंट, मतलब ये नहीं है मुझे। ओके, दैट्स इट।